हे गाइस, देखिए कल आया था विंटर स्टॉर्म टोरंटो में। ये देखो क्या बुरी हालत है, कितनी बड़ी बर्फ़ है। ये तो सड़क अभी साफ़ हो गई है, लेकिन कल तो इतनी बर्फ़ थी। आज सन देवता निकल आए हैं, लेकिन ये सन देवता नाम के लिए होते हैं, ठंड आपकी उतनी होती है, ये दिखाने के लिए होती है सन। ये देखो गाइस कितनी बर्फ़, 50 सेंटीमीटर कल बर्फ़ गिरी है। स्नो स्टॉर्म आया था एंड more than 300 crashes happened yesterday। ये देखिए कितनी क्रैश है। सबसे वर्स्ट इस ईयर का सबसे पहला स्नो स्टॉर्म इन टोरंटो। चलिए गाइस, नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे थोड़े दिनों बाद। बहुत लंबे बाद मैंने ये वीडियो बनाई है, आई वॉज बिजी। ये देखिए। ओके गाइस, सी यू नेक्स्ट टाइम।